और दूसरा भी क्या है कि गवर्नमेंट को भी सोचना चाहिए कि इस जो स्कीम्स ला रही है, जैसे अब किसी को आप भात दे रहे हैं, चावल और गेहूं दे रहे हैं, भैया इसके जगह पे आप तेल और दाल दे दीजिए। हम काजू किशमिश नहीं मांग रहे हैं। ओके, मेन दिक्कत तेल खरीदने में है, दाल खरीदने में। ओके, भात और गेहूं तो गौवा में मिल ही जाता है, तो हुए काम हो गया। आपको क्या दे रहे हैं? केकरा भात के कमी है? सरकार गई कल को ससुर तुम कहोगे खीरा काट के दे दो। हम आपसे क्या कहें? हम काजू किशमिश नहीं मांग रहे हैं। हम नहीं मांग रहे हैं आपसे काजू किशमिश। लेकिन एक समस्या समझिए, ये बताइए कि हमको टाइफाइड हुआ है,